नमस्कार, मैं कृतिका महाजन कक्षा 9वीं ड की छात्रा हूँ। मैं आज मेरे सहपाठियों के साथ हिंदी व्याकरण के कारक और उसके भेदों के बारे में जानकारी दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। संज्ञा और सर्वनाम का कारक के साथ संबंध बताने वाले शब्द को ही कारक कहते हैं। ये वाक्य में शब्द जोड़ने और उनके बीच के अर्थ स्पष्ट करने का काम करते हैं। हिंदी व्याकरण में कुल 8 कारक होते हैं और हर कारक की अपनी अपनी अलग विभक्ति चिन्ह होती है। मैं कर्ता कारक संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया करने वाले का बोध हो उसे कर्ता कारक कहते हैं। कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह ने है। उदाहरण जैसे रिया ने खाना खाया, इस वाक्य में ने यह कर्ता कारक कहलाता है। कर्म कारक संज्ञा तथा सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया पर फल पड़ता है उसे हम कर्म कारक कहते हैं। कर्म कारक की विभक्ति चिन्ह को है। उदाहरण मैंने उसको बुलाया, उसको में को ये कर्म कारक की विभक्ति चिन्ह है। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया के संपादन में सहायता का बोध हो उसे कर्ण कारक कहते हैं। कर्ण कारक के विभक्ति चिन्ह है के, द्वारा और से। उदाहरण मोहन साइकिल से विद्यालय जाता है, उसे पत्र द्वारा सूचित किया जाए। संप्रदान कारक जिसके लिए कुछ किया या दिया जाए उसे दर्शाने वाले संज्ञा तथा सर्वनाम शब्द को संप्रदान कारक कहते हैं। इसकी विभक्ति को तथा के लिए है। उदाहरण माँ ने पिताजी को भोजन परोसा। दूसरा सोनू ने अपने माँ के लिए साड़ी खरीदी। संज्ञा या सर्वनाम की जिस रूप से अलगाव का भाव प्रकट हो उसे कहते हैं अपादान कारक। अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह है से। उदाहरण पेड़ से पत्ते गिरे। संबंध कारक संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य की दूसरी संज्ञा के साथ प्रकट हो उसे संबंध कारक कहते हैं। इसकी विभक्ति चिन्ह है का, के, की, रा, रे, रे। उदाहरण के लिए तुम्हारा पुत्र होनार है। आजादी से पहले भारत की दशा दयनीय थी। धन्यवाद। अधिकरण कारक संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से किसी पर आश्रित होने का बोध हो उसे अधिकरण कारक कहते हैं। इसका विभक्ति में और पर है। उदाहरण बच्चे मैदान में खेलते हैं। दूसरा बंदर वृक्ष पर बैठे हैं। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से किसी को पुकारा जाए उसे संबोधन कारक कहते हैं। संबोधन कारक का कोई विभक्ति चिन्ह नहीं है। हर एक विस्मयादिबोधक शब्द इसका विभक्ति चिन्ह कहलाता है। उदाहरण अरे तुम इधर आओ। हे तुम इधर बैठ जाओ। धन्यवाद।